मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय मिनी व्लॉग पारुल तमोलिया। तो कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। तो अभी गाइस मैं उठी हूँ सोकर और अब मैं नहाने जा रही हूँ, देन रेडी होंगी मैं और उसके बाद मैं जाऊँगी कॉलेज। तो अब हम मिलते हैं बाद में, बाय। मैं तो रेडी हो ही गई हूँ, आप लोगों को दिख रहा है, लेकिन मेरे घर के लोग सब ऐसे ही है। ये है मेरी मम्मी गाइस, ये है मेरी भाभी जापे में है गाइस, मेरी दादी है ये, और गाइस ये पापा है, चाय पी रहे हैं, शिफा दूध पी रही है। हाय गाइस, बुआ हम सभी के लिए नाश्ता बना रही है। सॉरी, क्या करें, हम काम करवा लेते हैं। गाइस ये है हमारा नन्ना मुन्ना मेहमान, जिससे मैं आपको बाद में। ये है हमारी दीदी HR, और इनकी हालत देखो आप। ये देखो शिवानी मेरी दीदी। गाइस अब बज रहे हैं 10 और मैं वैसे ही बहुत ज़्यादा लेट हो ही गई हूँ। तो अब हम मिलेंगे कॉलेज। ओके गाइस, हम घर से निकल चुके हैं और अभी हम जा रहे हैं अपनी मंजिल की ओर। और आज मैं अपनी बुआ की लड़की को अपने कॉलेज घुमाने के लिए लेके जा रही हूँ। कॉलेज के घुमाने की चीज़ थोड़ी है, गई हुई तो मैं पहले भी बट मजे मारने जा रही हूँ। हाँ, लेके जा रही हूँ मैं इसको अपने साथ। हम मिलते हैं कॉलेज पहुँचने के बाद। मैं कॉलेज पहुंच गई हूँ। और अंकल नमस्ते। नहीं, राष्ट्रपति भवन जाना ही नहीं, हमको देखना है ना। कोई नहीं अंकल। तो आज मुगल गार्डन लेके जा रहा है हमारा कॉलेज ट्रिप। हम गए नहीं हैं क्योंकि अब एक सरप्राइज है, वो हम आपको बाद में बताएंगे। का माहौल, ये ट्रिप पे जाने वाले बच्चे लाइन में खड़े हैं। एक कैंपस। अभी मैं अपने कॉलेज में बैठी हुई हूँ। तो आप लोगों के लिए आज 2 सरप्राइज़ है। एक सरप्राइज़ हमने बाबू के पीलिए की डेट रख दी और दूसरा सरप्राइज़ आप लोगों को शाम तक पता चल जाएगा। तो अभी मैं थोड़ी देर में घर चली जाऊँगी, तो हम मिलते हैं बाद में। तो गाइज़, मैंने आप लोगों से एक सरप्राइज़ की बात की थी मॉर्निंग में, तो आप लोगों का इंतज़ार ख़त्म होने के लिए जा रहा है। अब हम अपने सरप्राइज़ के लिए जा रहे हैं, बाय। हेलो गाइस, तो आप लोगों का इंतज़ार ख़त्म हुआ, हमारा सरप्राइज़ आप लोग देख रहे हो। जैसे कि मैं शोरूम में हूँ, हम लोग आज न्यू कार ले रहे हैं और मिलते हैं हम थोड़ी देर के बाद। आप लोगों का सरप्राइज़, आप लोगों का इंतज़ार ख़त्म हुआ, हमारी न्यू गाड़ी। पूरी फैमिली, भाई सबको बहुत खुशी है। ये मेरा भाई और ये हमारी न्यू कार। ये गाइस, अब हमारी गाड़ी जा रही है पार्किंग पे और हमारे घर वाले जा रहे हैं अपने घरों में, क्योंकि हमें बहुत खुशी है। अब हम पार्टी करेंगे और अब हम खाएंगे मिठाई। ये पिज़्ज़ा पार्टी। ये हमारी गाइस तैयार वैयार होके देखो, गाड़ी तो गई, लेकिन गाड़ी चली गई है ना। ये तो गाड़ी चली गई है। ये देखो कैसे लेके जा रही है सीट के। अब हम घर आ गए और हम लोगों ने मिठाइयाँ भी खा ली है। तो हम बलिनो लेके आए हैं और तो हम जो मैंने आपको सुबह HR दीदी दिखाई थी, उनसे पूछेंगे कि उनको कैसी लगी हमारी गाड़ी। दीदी तो कैसी लगी आपको हमारी बलिनो? मैंने देखी भी है। अनजान लोगों के पास आ गए। सॉरी। चलो मैं बताती हूँ आपको। हमने वाइट कलर की बलिनो ली है और बहुत ही प्रीटी है, बहुत ही ज्यादा। तो आपको दिखा दूंगी, कोई नहीं। अभी मैं गई थी गाइस, मैं गई जरूर थी, लेकिन एज यू ऑल नो हमारी एक भाभी का जापा चल रहा है। बोरी जापा चल रहा है ना। इनकी वजह से हमें एक बंदे को इनके पास हमेशा मौजूद रहना पड़ता है, तो मुझे यहाँ पे रहना पड़ा। और जैसे मामी वापस से मैं जा रही थी ना, इतनी देर में तो गाड़ी चली गई थी, अपने दोस्तों से मिलवा। ओके, तो इसकी वजह से हुआ है। तो ठीक है, हम मिलते हैं अगले व्लॉग के साथ, बाय।